हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे रियलमी 10 प्रो 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम, स्पीकर नॉट वर्किंग के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन या फिर मैसेज वगैरह प्राप्त होता है तो आपको मैसेज एंड नोटिफिकेशन के साथ साउंड प्राप्त नहीं होता, तो आप कैसे साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आइएगा साउंड एंड वाइब्रेशन पे, तो यहाँ पे आप साउंड मोड पे जाइएगा। एंड यहाँ पे अगर आपने साइलेंट मोड को सिलेक्ट करके रखा है तो यहाँ पे आप रिंगिंग सिलेक्ट कर दीजिएगा। तो आप जैसे रिंगिंग सिलेक्ट करेंगे तो आपको जब भी कोई भी मैसेज या फिर नोटिफिकेशन प्राप्त होगा तो उसके बाद आपको साउंड्स भी प्राप्त होगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को आप यहाँ से इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर दीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं, नोटिफिकेशन साउंड सेट है या नहीं। तो यहाँ से आप रिंगटोन एंड नोटिफिकेशन साउंड को सेट कर दीजिएगा। वाइब्रेट ऑन रिंग की बात करें तो आप इसे भी ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा, इनकमिंग कॉल्स वगैरह, तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट भी करेगा। तो आप इसे भी ऑन करके यूज़ कर सकते। हैप्टिक्स एंड टोन्स की बात करें तो यहाँ से आप डायल पे टोन्स को ऑन कर दीजिएगा, तो आप इसे भी यूज़ कर सकते। लॉक स्क्रीन साउंड को यूज़ कर सकते एंड यहाँ से आप टच साउंड को भी इनेबल कर सकते। एंड और भी कुछ आपको ऑप्शन दिए जाते तो आप इसे यूज़ कर सकते। तो इस टाइप से देखिए आप साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते इस टाइप से। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।